जरा सोचो, अगर तुम्हारी मौत से कुछ घंटे पहले शहर के सारे जानवर पागलों जैसी हरकतें करने लगें, तो क्या तुम समझ पाओगे? 1975 में चीन के एक शहर में बिल्कुल यही हुआ। ठंड की वजह से सांप बिल से बाहर निकलकर मरने लगे और कुत्ते बहुत बुरी तरह रोने लगे। शहर के सारे लोग डर गए और वो शहर छोड़ दिया। उसके कुछ ही घंटे बाद शहर में एक ऐसा तूफान आया जिससे सारे घर ढूंढर बन गए। हजारों जान तो बच गई, मगर साइंटिस्ट आज भी ये नहीं पता लगा पाए कि जानवरों को मौत की दस्तक पहले से कैसे सुनाई दी। लोग आज भी सिर्फ एक दूसरे से यही सवाल पूछते हैं कि